हाय फ्रेंड्स, क्या हाल है दोस्तों? कैसे हैं आप सब? आज बहुत दिनों के बाद 3 बर्ड्स लेके आया हूँ आप लोग के लिए। ठीक है। अम, एक बहुत ही प्यारा क्यूट लुकिंग अफ्रीकन लवबर्ड है मेरे पास। ठीक है। दिस इज कॉल्ड अ वाइट बुल अफ्रीकन लवबर्ड। ठीक है, ये फुली हैंड टेम बर्ड है। फुल वाइट में माशाल्लाह देखो बर्ड कितना खूबसूरत दिखता है। ठीक है। वेरी लो ऑन मेंटेनेंस। ठीक है, नॉइज का भी इशू नहीं है। एंड ये एक फीमेल है। ऑलराइट, एज इज अराउंड 3 months ओल्ड अप्रॉक्सीमेटली एंड फुली हैंड टेम बर्ड। ठीक है, very low on maintenance and there's no noise issue with this bird species as well. Okay, so this bird, as you can see, is very friendly. Yeah, so this bird is a female and I'm quoting 3,000 rupees for this bird. Okay, with DNA. All right, a very clean bird. All right, full white है, एकदम साफ सुथरा bird है, बहुत ही फ्रेंडली बर्ड। ठीक है, देखो उड़ के आ रहा है मेरे पास। मूविंग टू द नेक्स्ट वन नाउ, आई हैव अ वेरी वाइब्रेंट लुकिंग बर्ड, वाइब्रेंट कलर बर्ड, विच इज अ सनचिक कन्योर। ऑलराइट, एक बहुत ही खूबसूरत वाइब्रेंट कलर का बर्ड जो कि है एक सनचिक कन्योर। ये बर्ड अभी फिलहाल प्री बुकिंग के लिए मैंने अवेलेबल रखा हूँ। ठीक है, इसका कलर कॉम्बिनेशन देखो कितना अच्छा है। ठीक है, इसका मेंटेनेंस मीडियम है। ऑलराइट, बाय मेंटेनेंस आई मीन केज का क्लीनिंग एंड बर्ड का डाइट। बर्ड कितना पॉटी करता है, केज कितना गंदा होता है एंड बर्ड का डाइट कितना है। ठीक है, तो इसका मेंटेनेंस मीडियम है एंड नॉइज लेवल इज ऑल्सो मीडियम and easily manageable. All right, okay beta. Okay, easily manageable, a bird with a very vibrant color shade of yellow and pink. ठीक है, कलर कॉम्बिनेशन देखो इसका कितना अच्छा है। ठीक है, मीडियम मेंटेनेंस है एंड आई एम कोटिंग 10,000 rupees for this bird. This is a regular sunchick conure, this is not a red factor. All right, and this bird is a female. DNA आ गया है and this bird is a female. Okay, you can pre-book it now and the bird should be ready in a week's time. ठीक है, 7 to 8 days में bird ready हो जाएगा। Alright, moving to the next one now. एक बहुत ही मस्तीखोर बच्चा। ठीक है, this is a sun conure. And I'm sorry, this one is a male. All right, ये संचिक कन्योर एक मेल है and not a female. This is a male. All right, ये प्री बुकिंग पे अवेलेबल रखा हूँ मैं। The bird should be ready in 7 to 8 days approximately. ठीक है, अभी थोड़ा सपोर्ट फीड पे। सपोर्ट फीड मीन्स इसको मुझे हाथ से दिन में खाना खिलाना पड़ता है। All right, so next bird is a very beautiful bird. This is a sun conure, very handsome looking bird. This is a male. Okay, and इसका age है around 3 months old. This bird is a recall trained bird. All right, this is what I meant by recall trained. All right, so this is a recall trained bird. बहुत ही friendly bird है। ठीक है, इसका मेंटेनेंस थोड़ा ज़्यादा है। ठीक है, बिकॉज द साइज इज बिगर। ऑलराइट, बर्ड का साइज बड़ा है तो बर्ड का डाइट भी थोड़ा ज़्यादा रहता है एंड बर्ड का ड्रॉपिंग भी थोड़ा ज़्यादा है। ऑलराइट, एंड व्हेन इट कम्स टू नॉइज लेवल इट इज अ लिटिल ऑन अ हायर साइड। थोड़ा आवाज़ ज़्यादा है बर्ड का, मगर अगर आप इस आवाज़ को इग्नोर कर सकते हो तो ये बहुत ही शानदार बर्ड है। ठीक है, बहुत ही खूबसूरत है, बहुत गुड ऑब्जर्वेंट है। ठीक है, अपने एनवायरनमेंट को बराबर ऑब्जर्व करता है, बहुत क्यूरियस है, बहुत इजीली बॉन्ड होता है बर्ड अपने ओनर के साथ में। ठीक है, सो दिस इज अ मेल सन कन्योर, ओके, विच इज a recall trained bird. All right,
जिस तरीके से मेरे पास ये उड़ के आ रहा है उस तरीके से आपके पास भी उड़ के आएगा. Okay. So this is a recall trained sun conure, and I'm quoting 11,000 rupees for this bird. Okay. Again, please do not compare the price of home raised birds with shop. ठीक है, क्योंकि होम रेस्ड बर्ड्स में ज़्यादा एफर्ट लगता है एंड उस लेवल का टेमनेस रहता है, फेदर्स पूरे रहते हैं, विंग्स को ट्रिम नहीं करता हूँ मैं. ठीक है. एंड इफ यू बाय द बर्ड फ्रॉम मी आई एम ऑलवेज अवेलेबल. ओके. बर्ड लेने के बाद में भी आपको कुछ भी कंसर्न रहता है तो मैं रीचेबल रहता हूँ. ठीक है. So this is a male sun conure and I'm quoting 11,000 rupees for this bird. Okay. बहुत ही अच्छा बर्ड है, बहुत मस्तीखोर है, बहुत अटेंशन सीक करता है. ठीक है. एंड ये बर्ड बहुत लाड़ में भी आता है. ठीक है. बहुत प्यारा बर्ड है, अच्छा बर्ड है. थोड़ा आवाज़ है इसका, मगर अगर आप इसके आवाज़ को इग्नोर कर सकते हो तो बर्ड बहुत शानदार है. बर्ड जल्दी बीमार भी नहीं पड़ता है. ठीक है. सन कन्योर्स आर यूजुअली स्ट्रॉन्ग बर्ड्स. ओके. और इसका मतलब ये नहीं कि आप अपना केज गंदा रखें. ठीक है. जिस तरीके से आप अपने घर को साफ रखते हो, घर पे मेड आती है ना बराबर, तो उस तरीके से अपने बर्ड का केज भी साफ रखो. ठीक है. एवरी डे बर्ड का जो ट्रे है उसमें आप न्यूज़पेपर डाल के चेंज करो. ऑलराइट. तो ये 3 बर्ड्स हैं मेरे पास. सन कन्योर विच इज अ मेल and I'm quoting 11,000 for this bird. Next one is a sun chick conure which is currently on support feed, and I'm quoting 10,000 for rupees. 10,000 for this bird. Okay. This is also a male. Alright. And last but not the least, a very cute looking African lovebird. Alright. This is for 3,000 rupees. ठीक है. लिमिटेड बर्ड्स रखता हूँ, बहुत कम बर्ड्स रखता हूँ, बट आई मेक श्योर दैट देयर इज नो कॉम्प्रोमाइज ऑन क्वालिटी. ऑलराइट. माय लोकेशन इज डोंबिवली ईस्ट, दैट्स इन मुंबई. माय नेम इज अर्शद शेख. यू कैन रीच आउट टू मी ऑन 8433773858 and delivery would be possible across India. And once again, sun conure, recall trained bird. All right. I hope you like my birds. I'll see you very soon in my next video. Bye bye.